एक दिन फूलों से भरी घाटी में हमारा छोटा हरा ड्रैगन खुश होकर टहल रहा था। वो फूलों की खुशबू सूंघता है, पर तभी अच्छू डैशिंग अवे फायर, उसकी छींक से निकलती है एक छोटी सी आग। पास का फल हल्का सा भुन जाता है। ड्रैगन हैरान, फिर मुस्कुराता है, क्योंकि उसे मिलता है सबसे स्वादिष्ट नाश्ता।